देखो भैया को कितनी क्या की दिक्कत हो रही है, ठीक है, चलने में कितनी प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। देखो ये क्या की भैया के क्या की डिस्क बल्ज हुआ है, गिर गए थे, गिरने से क्या कि देखो लेग में प्रॉब्लम हो रही है, चला भी नहीं जाता, इतना सीरियस केस बन जाते हैं, ठीक है। तो आपने ध्यान देना चीज़ों पे, इस चीज़ को हल्के में ना ले, नहीं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। देखो भैया क्या कहते दोनों पैर क्या कि सुन्न भी हो जाते हैं, और चलने में तो आप देख ही रहे हो कितनी दिक्कत हो रही है, ठीक है ना। देखो समझो, मतलब चला नहीं जाता, और भैया की एज भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं है भाई, ठीक है, मुश्किल से 25 साल 22 साल ऐसी एज है, ज़्यादा नहीं है, समझो ना। थैंक यू, बाय।